नमस्कार दर्शक बंधु जय जगन्नाथ मोहन चंद्र बेहरा ओडिशा कृषि टेक एक नूतन एपिसोड को आपन स्वागत। तो आप देखिपुर मुझे बिलरे आमर ये बिलरे मु चरुची छेली। तो आज मो बहुत खुशी कथा जे मु जी टार्गेट रखी कि मोर जी मो फार्म घरे रखी जो जी छेली रखी चाष करने कथा जी आज मोर टार्गेट पूरा हो गला। कहीं मोर मुझे 11टा मदर बोर्ड रु आरंभ करी। तो आज मो पाखे 11टा गोट हो गला 4टा थिला एबे मु 7टा नहीं आसली नुआ किणिकी आपन मु देखैदेवी केमतिया छेड़ी किणली केते रेट पड़ला आपको मु पर कहबी। तो पूरा ब्लैक बेंगल देसी छेड़ी माने तो नुह ब्लैक बेंगल छेड़ी आनिकी आनी 7टी आप मु देखैदेवी। आज मैंने बहुत खुशी लगुच जमीती कि एत खुशी जे छोट मानुची मोर बिजनेस एत बड़ भी नुह कि मो फार्म एत हाईटेक कि बड़ फार्म नुह कोटी कोटी इन्वेस्ट करनी किंतु मोर जी सक्षम मो पारिश्रमिक मोर जी पारिश्रमिक उपार्जन मुझे रोजगार कर लगे कि मुझे बहुत बड़ कथा कहबिनी। गाँ गहली रे कौन बाहर कौन छेली चाष कहला माने गोटा लाजर कथा समस्ते गोटा घृणा भाव देखते ए देख छेली चरौचे छेली रखी आउ किसी पाइलानी छेली रखिला छेली चरईला तो घृणा भाव देखते किंतु मु माने लाज भी किसी लोक अनुभव करते किंतु लाज अनुभव करनी मु गर्वित कि छोट बिजनेस हो बर मो स्व उपार्जन मुझे मो बिजनेस स्टार्ट कर बहुत खुशी। शुणु कहीं सक्सेस सांगे सांगे होना कि राताराती हो जाना कि कहीं जी अधिक पैसा उपार्जन कर सांगे सांगे करना कि धनी भी सांगे सांगे राताराती हो जाना। अंबानी जब रिलायंस ग्रुप स्थापन करते सी भी छोट थिला आपन जो रुचि मसला देखुं रुचि कंपानी सी प्रथम स्टार्ट करते हेमदस्ता हेमकुंडी आप जानते फेसारे हेमकुंडी मसला कुटिकी घरे घरे नहीं बिकुले लाज लगे तो मत कहीं लाज लगे छोट हो बरंग से बिजनेस मोपाई मो बड़ बिजनेस आज छोट अच्छी काली बड़ हो किसी लाज लगे ना लोक बहुत कथा कहे केमिति सेमिति कहीं टंकाटा देवेनि चलो चलो किंतु गोड़ टाणवे जे जहाँ कहबार कथा कहतु मोर से फरक भी पड़बार ना कि मो का कथा भाविकी जे पछ को घुंचा देवा लोक मुहे सब मोर गोटे सिद्धांत रही कि जहा करी मु करी मो पाई आउ कहीं लोक करेनि केवल मो परिवार छाड़देले कहीं साहाय्य करेनि तो मु कहीं पर कथा शुणी मु काहारी कथा शुणिबी लाभ हेले मोर घाटा हेले भी मोर तो मु का कथा शुणिबी लाभ हेले मु काहाकू टंका दबार नहीं कि लॉस भी जदि हुए मते के टंकाटा नबार भी नहीं तो मु कहा कथा शुणिबी मो इच्छा उपर मु निजे राजा मु कौन करी कौन नहीं सेटा मु डिसाइड करी तो लोक मु कहीं पचारि ना कथा कहीं शुणिबी। हे देखि नियंतु ये हूँ 3टा आउ सेपट चोरुंट मुझे देखदेवी किणिक आनी 7टी मिसेक तो ये देखो ब्लैक बेंगल ये हूँ तार माँ ये 2टा तार छुआ गोटे 2टा प्रेगनेंट अच्छे जड़े गोटे खाली अच्छी जोटा बाहर आगे बोबो से खाली अच्छी तमें आज हिट के आसी मुझे बोदा पाखु नहीं जी तो बोदा आम एपटे गाँ पाखे भी जड़े बोदा रखी किंतु देसी बोदा छोट बोदा मुझे क्रॉस नक मुझे जी जो आम हाइब्रिड क्रॉस ब्रिड्र जड़े बोदा रखी भल बोदा तो पाखु नहीं जी ये मुझे करें कहीं मत क्रॉस ब्रिड छुआ दरकार ओजन भी भल बढ़ भल ग्रोथ करेंगे। तो आप कथा बार प्राइस बा रेट विषय तो ये 3टा को एकाथ आनी गोटे चाषी नुह मिछ कहीं कह चाषी नुह मु कटर पॉइंट जे कटिंग करती मुस्लिम पाखर आनी 3टी आनी 12,000 टका देखो
भल बडी बुटी भी अच्छे सी जो जोड़ा बड़टा यहाँ ये अच्छे आमर 25-26 किलो पाखापाखि अच्छी आ ये दुटा 18-19 किलो लेखा एमती अच्छा तो गर्भ छेली आनिबार प्रॉफिटा कौन ना आपण को तुरंत मिल आपण कौन आउ 2-3 मास रखिले गर्भ हो सारी 2-3 मास रखिए आपण को प्रॉफिट भी शीघ्र मिल ये आपणकर लाभ हम आपणकर आते दौड़ा धापड़ कर पड़ोनी बोदा पाख नहीं जा जेहेतु मो नुआ सेटिंग कर बोदा रखी बोदा पाख को दौड़ार भी आप बचीजे यहाँ ही प्रॉफिट हम देखो ये हूँ 3टा को आनली 12,000 पुणी एबे से चाषी जानते गाँ गया चाष सी कौन कहले कुर्मी फुर्मी औषध देना बोधे रुगुड़िया खाऊँ किंतु भल हो पुणी मुझे मस पर आर रिव्यू ऊपर गोटे वीडियो बनइबी कि छेलीर अवस्था कौन थी 5 मास पर आपको देखदेवी केमी परिवर्तन करा हुए और केयर केमी निया हुए बहुत लोग बहुत प्रकार कमेंट कर फोन कर भी अलग अलग कथा कहते ना आप देशी छेली रखिले से एमती सेमती एबे तो बड़ ब्रिडर टाइम चली छोट छोट छेली कहीं रखुच्च से मोर किसी ना मोर किए कौन काम कर किए अधिक प्रॉफिट नहीं पार मु बड़ ब्रिड विदेशी ब्रिड पर कहीं जी से बड़ बड़ अवश्य हुए कि गोटे छुआ पकड़े वर्षर गोटे छुआ पकड़े सी आपको बिके 10-12,000 बिके कि ये मोर 2-3टा पकड़े मो 15,000-20,000 टका पाइबी तो जे किए कौ हिसाब से देखिए प्रॉफिट किए केमती हिसाब कर कथा तो मुझे कहीपरि कि मुझे एत बड़ चाणक्य नुह जे मो समस्त कथा कहीपरि किए कौन कौ हिसाब से भावुथ मुझे विषय कहीपरि किंतु यहाँ आगुरी मु देखदेवी आगुरी जो मोर छेली थे मुझे चरई कणुच कहीं मुझे स्टार्टिंग कर मो पाखे भी एत पैसा ना एम स्टॉल फिडिंग रे रखीदेप प्लस आम सिस्टमेटिक रखा पड़ो मोर सेमती गुहाल भी एमती एपर्त सिस्टम करनी धाड़ी भी करार अच्छी पार्टीशन भी करार अच्छी कहीं माड़ लगुच छेली मैंने बहुत बाड़िया बाड़ी हमें कहीं माँ भी छुआ को खुईदेव नाराज सी सब चाहिए मुझे एका खाइबी आउ किए भाग न हो बाड़िया बाड़ी हे मत पार्टीशन भी करा पड़े शीत दिन आसा चल पसंद चल है तो तार सिस्टमेटिक करा पड़ो ये देख चल ये देखु मुझे फार्म नहीं ना प्रथम 2टा छेली तो आज मुझे नुआ छेली 2टा आनली तो हिट के आसी जाइए तो मुझे जापारि से मुझे आसी फार्म को मोर से जो घर पाखे मुझे कहती देशी बोदा अच्छे से क्रॉस करैली कहीं जानते देशी बोदार छुआ भल बढ़े प्लस तार ग्रोथ ना जे जदि माई छुआ है तार फ्यूचर को तार अधिका क्षीर भी उत्पादन करें कि तार छुआ भी बड़ हेनी तो मुझे नहीं आसी आमर भल ब्रीड बोदा अवश्य प्योर नुहे क्रॉस ब्रीड्र भल हाइट अच्छी हेल्थ भी अच्छी भल बोदा तो ये मुझे क्रॉस कराऊँच देखुं तो ये क्रॉस कराइले कौन तार जो भविष्य जो छुआ दब भल छुआ हे सी जो छुआ जब भविष्य माँ आप चाहिए भल माँ भी हे आप देखी भी फार्मर गोटे वीडियो शूट कर तो तार भल भल छुआ देती तो से गुड़ा भल छुआ मिल देशी छेली करने द्वारा कौन होना ये छुआंकर ग्रोथ ना 8 मास 10 मास रखिला 6 किलो 7 किलो मात्र ग्रोथ आप जिते मेडिसिन दिंतु कि क्षीर आप बटल ले पिंतु जहाँ कर ग्रोथ ना तो यहीटा ही मोर चाषी भाई मानक जनवाक था छोट प्रयास मोर आप निश्चित ये वीडियो किसी शिक्षा लाभ करेंगे तो मुझे नमस्कार।